एक छोटे से गांव में बंटी नाम का एक नन्हा कुत्ता रहता था। बंटी के कान लटके हुए थे, आंखें बड़ी और तजस्सुस से भरी हुई थी। बंटी छोटा जरूर था, मगर दिल में बहुत बहादुरी थी। रोजाना बंटी गांव में घूमता, फूलों की खुशबू सूंघता, तितलियों का पीछा करता और सबसे दोस्त बनाने की कोशिश करता। मगर दूसरे जानवर अक्सर उस पर हंसते, क्योंकि वो इतना छोटा था। एक दिन बारिश हो रही थी और बंटी ने मदद की पुकार सुनी। एक बिल्ली छत पर फंस गई थी और नीचे उतर नहीं पा रही थी। बंटी ने बगैर किसी हिचकिचाहट के कीचड़ में दौड़ लगा दी। फिसलते हुए वो आखिरकार बिल्ली तक पहुंचा। नरमी से बिल्ली को सहारा दिया और उसे महफूज नीचे उतार दिया।